अरे यार चलो मैं अपने बालों के अंदर रबड़ डाल लेती हूँ। अरे यार ये क्या, बालों में तो रबड़ फंस ही नहीं रही, अब मैं क्या करूँ। अरे माँ जी क्या कर रही है यहाँ पे। अरे माँ जी आप रुको, मैं आपके बालों के अंदर रबड़ डाल देती हूँ। अरे यार ये रबड़ तो बहुत छोटी है, ये तो बालों के अंदर आ ही नहीं रही। अरे माँ जी आप यहाँ पे रुको ना, मैं आपके लिए रबड़ लेके आती हूँ। अरे चलो यार मेरे गरीब दादी के लिए मैं रबड़ लेके आती हूँ मार्केट से जाके। अब देखती हूँ कि यहाँ से कौन सी रबड़ अच्छी रहेंगी माँ के लिए। अरे वाह यार ये रबड़ तो कितनी अच्छी है, ये ले लेती हूँ माँ के लिए। माँ जी ये देखो मैं आपके लिए रबड़ लेकर आ गई हुई। अब आपको पहली वाले रबड़ बांधने की जरूरत नहीं है, आप रुको मैं आपके अच्छे रबड़ डाल देती हूँ बालों के अंदर। दोस्तों यार मैं अपने माँ जी के लिए इतना काम कर रही हूँ, गाइस आप मेरी वीडियो को लाइक नहीं करते, प्लीज मेरी वीडियो को लाइक जरूर करना। ये लो माँ जी मैंने आपके बालों के अंदर रबड़ डाल दी।